ये वाली टांग थोड़ी सी शॉर्ट है, माइनर से। बिल्कुल रिलैक्स। मेरा नाम अहमद भट्ट है और मैं एक रेसलर हूँ और मैं अल्हम्दुलिल्लाह वर्ल्ड चैम्पियन हूँ। मेरा एक ये रिकॉर्ड है कि पाकिस्तान में मैं वाहिद प्लेयर हूँ जो 4 गेमें करता हूँ और चारों गेमों में इंटरनेशनल गोल्ड भी हूँ और नेशनल चैम्पियन भी हूँ। सुकून हो गया मुझे बड़ा ज़बरदस्त तरीके का, और बहुत बहुत शुक्रिया सलमान भाई। अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज सलमान फरोज। आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में हम जी आपको एडजस्टमेंट दिखाने वाले हैं अहमद भट्ट साहब की। ये प्रोफेशनली एक रेसलर है और पाकिस्तान में रेसलिंग का ये एक बड़ा अच्छा नाम है। इनसे ज़रा इंट्रो लेते हैं, अभी तक इनकी अचीवमेंट्स क्या क्या हैं। मेरा नाम अहमद भट्ट है और मैं एक रेसलर हूँ और मैं अल्हम्दुलिल्लाह वर्ल्ड चैम्पियन हूँ कोरिया में 2016, और उसके बाद मैं जीता हूँ एशियन बीच गेम्स का गोल्ड, एक प्लस सिल्वर भी है साथ में, और कॉमनवेल्थ का ब्रॉन्ज मेडल जीता हूँ मैं साउथ अफ्रीका में, और नेपाल में मैं साउथ एशिया का गोल्ड हुआ था, और अल्हम्दुलिल्लाह 9 दफ़ा पाकिस्तान चैम्पियन भी हूँ, नेशनल चैम्पियन हूँ 9 दफ़ा। और मेरा एक ये रिकॉर्ड है कि पाकिस्तान में मैं वाहिद प्लेयर हूँ जो 4 गेमें करता हूँ और चारों गेमों में इंटरनेशनल गोल्ड भी हूँ और नेशनल चैम्पियन भी हूँ। वाह वाह माशाल्लाह। अहमद भट्ट साहब को किसी किस्म का मसला नहीं है, लेकिन चूंकि स्पोर्ट्स पर्सन है, इनमें जनरली अपने बॉडी को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, एक्सर्शन बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए हम इनको जनरली एडजस्टमेंट्स के लिए हमारे पास वक्फे वक्फे से तशरीफ़ लाते हैं। आज इनका ज़रा जनरल एडजस्टमेंट का सेशन है, इन्हें ज़रा अलाइन करते हैं और फिर इनसे ज़रा बात करते हैं। देखिए, स्पोर्ट्स पर्सन और इंजरीज़ का आपस में डायरेक्ट रिलेशन होता है। मतलब आपकी ये वाली टांग थोड़ी सी शॉर्ट है, माइनर से, और ढीला, बिल्कुल ढीला, क्योंकि आम आदमी जो सेडेंटरी लाइफस्टाइल गुजार रहा है उसने तो अपने जिस्म को इस्तेमाल ही नहीं करना। स्पोर्ट्स पर्सन ने अपने जिस्म को मैक्सिमम कैपेसिटी पे लेके जाके यूज़ करना है। इस वजह से इन्हें इंजरीज़ के चांसेस आम आदमी के बहुत ज़्यादा होते हैं, और इनकी मेंटेनेंस, जैसे जो सी गाड़ी हम जितनी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उसकी मेंटेनेंस पे उतने खर्च आते हैं। इस तरह स्पोर्ट्स में भी चूँकि हम अपने जिस्म को आम आदमी से ज़्यादा यूज़ करते हैं, इसलिए हमारी जिस्म पे मेंटेनेंस आम आदमी से ज़्यादा होती है। स्पोर्ट्स पर्सन की डाइट बहुत अच्छी है, एक्सरसाइज बहुत एलीट क्लास की है, लेकिन ये कायरोप्रैक्टिक के सेशन से होता ये है कि हमारी जो स्ट्रक्चर है ये वेल मेंटेन्ड पोजीशन में रहता है, और इससे हमारी रिकवरी और हमारी पावर, स्ट्रेंथ, इंड्योरेंस और मसल को कंट्रैक्शन, इसमें बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। थोड़े से नीचे हो जाएंगे, कंधे बिल्कुल ढीले, चिन ऊपर, ऐसे लंबा सांस बाहर, पूरा रिलैक्स, कमर ढीली, बस। लंबा सांस बाहर, गर्दन भी बिल्कुल रिलैक्स्ड, चेहरा ढीला, चेहरा ढीला, सीधा लेटेंगे, पाँव ढीले, लेकिन चूँकि स्पोर्ट्स पर्सन है तो इस पर थ्रस्ट वगैरह आम आदमी से थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा होता है मेरा, लेकिन जो जनरल पब्लिक होती है उस पर इतना फोर्स नहीं लगती, क्योंकि मकसद सिर्फ और सिर्फ जॉइंट को मोबिलाइज करना होता है ना, मूव करना होता है। क्योंकि स्पोर्ट्स पर्सन है, इनके जोड़, जॉइंट्स, मसल्स काफ़ी ज़्यादा मजबूत होते हैं, इसलिए इन पर जोर ज़्यादा लगता है, लेकिन जो जनरल पब्लिक होती है उस पर इतना थ्रस्ट नहीं लगता, जेंटल से थ्रस्ट से भी वर्टिब्रास और जॉइंट्स आपके पोक हो जाते हैं।
घुटने फोल्ड इधर, दोनों घुटनों को आपस में जोड़ेंगे ताकत से। पाँव सीधे, अच्छा जी, इसको मैं आपकी गर्दन में रैप करके पुल करूँगा अपनी तरफ। सर उठाएंगे नीचे, बिल्कुल नरम, जुबान दांतों में ना आए। अल्लाह, ठीक है। इसका खिंचाव कहाँ तक है? नीचे शोल्डर तक है। बिल्कुल रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स। आप मेरी तरफ करवट लेंगे। इस टाइम आपका वेट कितना है? 128 होगा। सुपर लेवल में खेलते हैं। लंबा सांस बाहर, डीप ब्रीथ आउट। माशाल्लाह आज पिछली दफ़ा से बेहतर है जो आज। बहुत ज़्यादा। लंबा सांस बाहर करके, बैठेंगे आराम से, सर नीचे, बिल्कुल रिलैक्स, सर नीचे। बाजू ऊपर, कोनी बिल्कुल सीधी, ये जी जनाब। जवान हुए हैं कि नहीं हुए अभी? सुकून हो गया। किसी जगह दर्द बड़ी तो नहीं? सुकून हो गया मुझे बड़ा ज़बरदस्त तरीके का। और बहुत बहुत शुक्रिया सलमान भाई आपका कि हमारे स्पोर्ट्समैनों को ना पता नहीं है। सलमान भाई, बेसिक मसला ये चीज़ का है कि हम बाहर जाते हैं ना तो हम देखते हैं हर एक टीम के साथ तकरीबन 3 से 4 फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं उनके पास, और हमारे पास फिजियोथेरेपिस्ट छोड़ने कोच नहीं होता। हमने कोचिंग भी खुद ही करनी है। वहाँ पे जाके कोई लड़का किसी को लड़ाने जा रहा है, कभी किसी को कोई पीछे जा रहा है, और कोई खुदा ना से कोई इंजरी हो जाए। और मुझे एक मरतबा इंजरी हुई तो मुझे समझ के आने कि साउथ अफ्रीका का डॉक्टर मुझे आके वो पट्टी करने आया बाहर। तो ये ऐसा निज़ाम है हमारे पाकिस्तान में। और मैं तो कहूँगा कि हमारे स्पोर्ट्समैनों के लिए ये चीज़ें होनी चाहिए, तब जाके हमारी पाकिस्तान में हमारी स्पोर्ट्स से कुछ मुकाम होगा। अलबत्ता मुझे तो कुछ नज़र नहीं आ रहा क्योंकि हम साइंटिफिक तौर पे हम बहुत पीछे हैं उनसे। ये सिर्फ इस प्लेयर्स में अवेयरनेस नहीं ना है, जो नए प्लेयर्स हैं बिल्कुल ऐसे ही हैं। तो फिर और एक और मैं बात इसमें ऐड करना चाहूँगा कि जब भी हमारे बहुत से स्पोर्ट्समैन आते हैं सलमान भाई के पास, और जो भी एक मरतबा होके जाता है ना, उसकी कोशिश होती है कि मैक्सिमम मैं महीने में 1 से 2 मरतबा लाजमी आऊँ, क्योंकि हमारी ट्रेनिंग जो है ना वो बहुत ज़्यादा लंबी होती है और हार्ड होती है। बेसिक जो रेसलिंग ट्रेनिंग है हमारी, उसमें इंजरीज़ का बहुत ज़्यादा 99 नहीं 100% उसमें चांस है इंजरी लगने का। तो अगर आप इधर आके सलमान भाई के साथ अपने ये बिल्कुल ठीक करवाते हैं, अपने रिलैक्स कर देते हैं ये मसल को, फिर आपका मोटिवेशन ज़्यादा बढ़ जाता है कि यार मैंने आज एक मिसाल 1 घंटा किया, कल मैंने जाकर 2 घंटे ट्रेनिंग करनी। ऐसे ट्रेनिंग करना ज़्यादा हो जाता है। हाँ जी, बहुत ज़्यादा हो जाता है क्योंकि उसमें मसल रिलैक्स हो जाते हैं। हमें इस चीज़ का पता ही नहीं है। ये तो शुक्र अल्लाह का करते हैं कि चले हमारे पाकिस्तान में कोई सलमान भाई की सूरत में कोई आया है कि चलो जो हमारी स्पोर्ट्स को पुशअप तो कर रहा है ना, पुश तो कर रहा है ना। चलो बहुत शुक्रिया। थैंक यू।